नमस्कार मित्रांनो शैक्षणिक स्वराज यूट्यूब चॅनलवर आपले स्वागत आहे आज आपण अभ्यासणार आहोत सातत्यपूर्ण सर्वंकश मूल्यमापन आकारिक चाचणी क्रमांक दोन विषय हिंदी वर्ग आठवी एकूण पंधरा गुणांचा हा पेपर आहे मित्रांनो प्रश्न पहिला रिक्त स्थानुकी पूर्ती करो म्हणजे रिकाम्या जागा भरा परतिबा का पैमाना डॅडॅश की उंचाई नापता उत्तर मेदा मानवता का डॅडॅस बन मन की डायडैश नापता मीटर एंड गहराई दोन लकड़हारी की कुल्लाड़ी डायडाश की थी आंसर लोहे की भगवान लकड़हारी की डायडैश से प्रसन्न हुए थे उत्तर ईमानदारी दांत बड़े डायडैश थे उत्तर गुस्सासी हो गए थे प्रश्न दूसरा एक से दो वाक्यों में उत्तर लिखो उत्तर जीव ने दांतों को क्या चेतावनी दी उत्तर जीव ने दांतों के घमंड को चूर करते हुए चेतावनी दी डॉक्टर को बुलाऊ बुलाऊ क्या यह चेतावनी दी दो पेड़ हमें क्या देते हैं उत्तर पेड़ हमें शुद्ध हवा पानी और भोजन सभी कृत देते हैं तीन धरती का श्रृंगार किन से होगा उत्तर फूलों फलों से धरती का श्रृंगार होगा दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करिए प्रश्न दूसरा अ मुहावरे का अर्थ लिखो रंगे हाथ पकड़ना उत्तर अपराध करते हुए प्रत्यक्ष पकड़ना घोड़े बेचकर सोना निश्चिंत होकर सोना तीन लालच में पड़ना उत्तर मुंह में पानी आना प्रश्न दूसरा ब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो कोई भी तीन खिचड़ी वाक्य में प्रयोग करो आज घर पर खिचड़ी पकाई गई है दोन शरीर मेदा समानार्थी शब्द लिखो शरीर देह काया मेदा बुद्धि ललक विुद्धार्थी शब्द लिखो सुप्त नफरत चार नदी पानी सभा धनी स्वज्ञा और विशेषण के भेद के साथ लिखो स्वज्ञा नदी पानी विशेषण धनी दिए गए विषय पर पंक्तियाँ लिखो पेड़ों का मानव जीवन में उपयोग और जीव एवं दांतों का कार्य तीन धरती को हरा भरा रखने के लिए मानव का कर्तव्य धन्यवाद दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो वीडियो को लाइक करो और अपने दोस्तों में शेयर शेयर करो थैंक यू